Hello everyone, I am Nidhi and I welcome you all on my YouTube channel Nidhisinghofficial। आज मैं आप लोग के साथ अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ कुछ क्राफ्ट आर्ट एंड क्राफ्ट मटेरियल जो कि मैंने रिसेंटली बाय किए हैं एक इंस्टाग्राम स्टोर से। मैंने पहले भी यहाँ से कुछ मंगवाए हैं आर्ट एंड क्राफ्ट मटेरियल्स जो कि बहुत अच्छे थे, जिनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। उनकी जो डिलीवरी है, पैकेजिंग वो भी बहुत अच्छी है, डिलीवरी भी बहुत ही टाइम पे हो गया था, उसमें भी कोई डिले नहीं हुई थी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग। पेपर ग्रास है जो कि बॉक्स को डेकोरेट करने में यूज़ किया जाता है और ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और इसके अंदर अगर आप कोई हैंडमेड गिफ्ट डाल के किसी को देते हो तो ये काफ़ी सुंदर और काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। और इसकी पैकेजिंग की बात करें तो इसकी पैकेजिंग आप देख रहे हैं कितने अच्छे से पैक करके ये प्रोडक्ट भेजा गया ताकि बिल्कुल भी डिस्ट्रॉय, कोई भी आइटम डिस्ट्रॉय बिल्कुल भी ना हो इसमें। तो देखिए कैसा है। ज़्यादा प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो यहाँ से तो आपको कुछ फ्री गिफ्ट भी मिलेगा, जो कि मुझे भी अभी मिला है। तो मैं चेक करूँगी कि इसमें एक्चुअली है क्या। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कार्ड स्टॉक है ब्लू कलर का, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में लग रही है। और इसकी सारी डिटेल्स जो है इनकी वो मैं स्क्रीन पे शो कर रही हूँ। तो एक ये, फिर ये एक पोल्का डॉट प्रिंट का ये एक A4 साइज में सीट है, जो इसमें हर कलर के दो पैटर्न पेपर हैं, ब्लू, रेड, ऑरेंज, डिफरेंट कलर में। इसकी भी क्वालिटी अच्छी है, थिक है। और फिर ये रेड कलर का कार्ड स्टॉक है जिसकी डिटेल आपको स्क्रीन पे दिख रही है। ये स्क्रैप बुक के लिए या फिर कोई भी कार्ड एक्सप्लोजन बॉक्स, किसी भी चीज़ में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये एक कॉम्बो सेट है जो कि 499 की प्राइस है इनका। इसमें काफ़ी मटेरियल्स हैं, इसमें आपको पेपर डॉलीज, रिबन, टैग शीट और काफ़ी सारे पैटर्न पेपर। तो ये एक MDF कटिंग है जो कि आप स्क्रैप बुक के कवर पे लगा सकते हो, काफ़ी सुंदर लगता है ये लगाने पे। तो इससे मैं दिखाती हूँ आपको। इसे काफ़ी अच्छे से पैक किया गया है ताकि ये बिल्कुल टूटे ना। वाव, इट्स ब्यूटीफुल, काफ़ी सुंदर ये लग रहा है। इसी तरीके से दो मैंने मंगवाया है और पर पीस 25 रुपीज़ का है। और आपको साथ में मैंने यहाँ पे राखी टैग सीट, क्योंकि रक्षाबंधन बस आने वाली है तो उसके लिए मैंने ये राखी टैग सीट मंगवाया। रक्षाबंधन से रिलेटेड थीम इस पर काफ़ी अच्छे इसमें लिखे हुए हैं। टैग सीट है और ये एक BFF रिलेटेड टैग सीट है बेस्ट फ्रेंड से, जो कि आप फ्रेंड के लिए कुछ गिफ्ट बना के उस पर लगा सकते हो, फ्रेंड्स के बर्थडे के लिए। क्यूट से इसमें टैग्स हैं। और उसके बाद ये पैटर्न पेपर है, इसमें काफ़ी अच्छे प्रिंट बनाए गए हैं, फ्लोरल प्रिंट है इस पर, बहुत सुंदर लग रहे हैं जो देखने में।
इसे आप स्क्रैप बुक में, एक्सप्लोजन बॉक्स या फिर किसी भी हैंडमेड गिफ्ट में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे एंड ब्यूटीफुल प्रिंट्स हैं इसमें। ये ट्रांसपेरेंट सीट, एसिटेट सीट जो है ये स्क्रैप बुक में यूज़ किए जाते हैं। काफ़ी थिक है ये, और बहुत सारे पैटर्न पेपर जो कि मैंने ऑर्डर किए हैं काफ़ी रिजनेबल प्राइस पे। आप एक बार ज़रूर ये यहाँ से बाय करें सामान, इनकी सर्विस काफ़ी अच्छी है। अब एक सेटिन रिबन है जो कि यूज़ किए जाते हैं हैंडमेड गिफ्ट में। ये पेपर स्टिकर्स हैं, ये पेपर डॉलीज हैं जो कि डेकोरेशन में गिफ्ट के यूज़ किया जाता है। काफ़ी अच्छी लगती है देखने में इससे कोई भी चीज़। मैं इसे कट करके दिखाती हूँ आपको। 4.5 इंच का है ये, और 100 रुपीज़ में 100 पेपर डॉलीज है, मतलब पर पीस 1 रुपीज़। काफ़ी सुंदर है ये। ये मैं फ्री गिफ्ट खोलूँगी कि मुझे एक्चुअली फ्री गिफ्ट में क्या मिला है। Don't forget to like the video and subscribe to my channel. Thank you so much for watching.